गहरे रहस्यमय जंगल के हृदय में प्राचीन पेड़ ऊंचे हैं। उनकी घनी चंदवा रात के रहस्यों को छुपाती है। रात के जीव अपने छिपे हुए बिलों में शरण लेते हैं, क्योंकि प्राचीन जंगलों पर सन्नाटा छा जाता है। धरती की गहराइयों से एक काला सांप निकलता है, जिसकी लाल आंखें आदिम भूख से चमकती हैं, क्योंकि वह अपना मौन शिकार शुरू करता है। जंगल के दिल में शेरू काला नाग का सामना करता है, क्योंकि चांदनी लंबी अशुभ छायाएं बनाती है। जंगल में उत्साह है, क्योंकि काला नाग उठता है, उसका फन फैला हुआ है। एक घातक सवाल नम हवा में फुफकारता है, क्या तुम्हें मौत का डर नहीं? शेरू अपनी जगह पर खड़ा है, आवाज प्रतिशोध से गूंज रही है। मैं मौत से नहीं, जुल्म से डरता हूं, और आज तेरा जुल्म खत्म होगा। जंगल एक कोमल भोर में जागता है। उसका प्रकाश एक गंभीर दृश्य प्रकट करता है। एक काला सांप अभी भी पड़ा है। शेरू थके हुए सांप के पास खड़ा है, जो जीवंत जागृति के बीच एक उत्तरजीवी है। जैसे ही जंगल के निवासी निकलते हैं, खुशी की जय जयकार का उद्घोष होता है, शेरू को उनके वीर नायक के रूप में मनाते हुए। वन के किनारे एक बूढ़ा उल्लू एक गांठदार शाखा के ऊपर बैठा है। उसकी आंखें प्राचीन ज्ञान से चमक रही हैं। एक सन्नाटा छा जाता है, क्योंकि जंगल के जीव नीचे इकट्ठा होते हैं। उनकी आंखें आशंका से खुली होती हैं। बूढ़ा उल्लू बोलता है, उसकी आवाज पेड़ों में गूंजती है। काला सांप मर गया है, लेकिन उसकी वंशावली समाप्त नहीं हुई है। उसका बेटा लौट रहा है, बदला लेने के लिए। अंधेरी गुफा के भीतर जहर नाग दुबका हुआ है। उसका दिल बदले की आग से भरा है। वह अपने ठिकाने से निकलता है, एक छाया जो जंगल की सद्भाव को बिगाड़ने की कोशिश कर रही है। जहर नाग जंगल में तबाही मचाता है, घोंसलों को परेशान करता है और जीवों को डंक मारता है। घने जंगल के पत्तों के बीच शिरो जहर नाग का सामना करता है, क्योंकि तनाव हवा में भर जाता है। जहर नाग की आंखें प्रतिशोध से जलती हैं। तुमने मेरे पिता को मारा, अब मैं तुम्हें मार डालूंगा। शिरो जहर नाग के क्रोध का दृढ़ संकल्प के साथ सामना करता है। तुम्हारे पिता क्रूर थे, इसीलिए उनका अंत हुआ। यदि तुम भी क्रूर हो, तो वही भाग्य तुम्हारा इंतजार कर रहा है। जंगल कांपता है, क्योंकि पक्षी तितर बितर हो जाते हैं और अदृश्य आंखें छाया से देखती हैं। शीरो और जहरनाग आमने सामने खड़े हैं, युद्ध के लिए तैयार। जहरनाग अपनी शक्ति छोड़ता है, लेकिन शीरो अडिग रहता है। युद्ध के मैदान में शीरो और जहर नाग भयंकर संघर्ष में भिड़ते हैं। शीरो की शक्तिशाली पूंछ से वार जहरनाग को पकड़ लिया। अटल विश्वास के साथ शीरो घोषणा करता है, अन्याय हमेशा हारता है और सत्य हमेशा जीतता है। युद्ध के मैदान में शिरो खड़ा है, उसका हथियार नीचे है। एक निर्णय लिया गया। जहरनाग का चेहरा पूरी अविश्वास को दर्शाता है, क्योंकि शिरो उसे बख्श देता है। शिरो की आवाज मैदान में गूंजती है, जाओ और सीखो कि दिल ताकत से नहीं, बल्कि दया से जीते जाते हैं। जहरनाग एक गहरी घाटी में कदम रखता है। हवा नम मिट्टी और अज्ञात वनस्पतियों की गंध से भरी हुई है। घाटी में एक आवाज गूंजती है, स्वागत है जहरनाग, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था। नाग राजा जारी रखते हैं, मेरे साथ जुड़ो और हम मिलकर तुम्हारी कल्पना से परे शक्ति का आदेश देंगे। जंगल के किनारे लपटें चाट रही हैं। हवा एक घातक जहर से भरी हुई है, जैसे पक्षी आकाश से गिर रहे हैं। शेरू गंभीर खबर सुनता है, काला सांप राजा आ गया है। शेरू की आवाज गूंजती है, यह लड़ाई सिर्फ मेरी नहीं, बल्कि सबकी है। जंगलों में शेर, हाथी, तेंदुए, पक्षी और बंदर एक भयंकर लड़ाई में टकराते हैं। उथल पुथल के बीच शिरो और नागराज एक दूसरे का सामना करते हैं। तनावपूर्ण गतिरोध में आंखें मिलाते हैं। मैं तुम्हें चुनौती देता हूं, शिरो घोषणा करता है, मैं सत्य, एकता और जीवन के लिए खड़ा हूं। युद्ध के मैदान में नाग राजा विनाश मचाता है। उसका क्रोध भूमि को फिर से आकार देता है। जहर तबाही देखता है, उसका चेहरा भ्रम और क्रोध का युद्ध का मैदान है। जहर को शिरो के शब्द याद आते हैं और वह करुणा को अपनाने का संकल्प लेता है, जिससे वह अपनी पसंद बनाता है। युद्ध के मैदान में जहर नाग आगे बढ़ता है, नाग राजा के खिलाफ एक भयंकर लड़ाई शुरू करता है।
जहर नाग अपनी सीमाओं को धकेलते हुए नाग राजा की श्रेष्ठ शक्ति का एहसास करता है। अंतिम हताश कार्य में जहर नाग राजा को खत्म करने के लिए खुद को बलिदान कर देता है। अंतिम संघर्ष शांत होने पर युद्ध का मैदान शांत हो जाता है, जिससे हवा में एक घना धुएंदार धुंध छा जाती है। शेरू जहर नाग के पास जाता है। उसकी उपस्थिति गिरे हुए योद्धा के बिल्कुल विपरीत है। जहर नाग अपनी आखिरी सांस के साथ फुसफुसाता है, तुम जीते, क्योंकि तुमने मुझे बदला नफरत से नहीं बल्कि दया से।